अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? इस्लामाबाद आए हैं हम मुकाबले के लिए। कायदा में इंटरनेशनल बॉक्सिंग हो रही है यहाँ पर। तो अभी हम आए हुए हैं, तो अंदर खराटों का मुकाबला हो रहा है। मैं सो नहीं पा रहा, अभी रात का 1 बजने वाला। तो आए मैं ज़रा आपको मुकाबले दिखाऊं खराटों के। ये हमारा रूम है, ठीक है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये सुनिए ज़रा। मेरी पाकिस्तान स्पोर्ट बोर्ड से हम्बल रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मुझे कमरा अलहदा दे दें। मैं नीचे बेड भी नहीं है, नीचे गद्दे पे सोया हूँ, वैसे बड़ी ठंड है यहाँ पे। तो मुझे आपकी मेहरबानी एक रूम अनायत कर दें अलहदा। थैंक यू। ये देखिए, ये रूम है जी।